हेलो नमस्कार विद्यार्थी मित्रों ધોરણ 7 વિષય હિન્દી દ્વિતીય સત્ર પરીક્ષાના આપણે પેપર સોલ્યુશનની ચર્ચા કરવાનો છે વિદ્યાર્થી મિત્રો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ચાલો આપણે ધોરણ 7 વિષય હિન્દીના પેપરની ચર્ચા કરીએ જે ખૂબ જ મોસ્ટ આઈએમપી પેપર છે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો પ્રશ્ન 1 અ સહી વાક્યાંશ ચૂનકર પૂરા વાક્ય ફરીથી લખીએ ક્વેશ્ચન નંબર 1 વસ્તુ સે વ્યક્તિ કા जीवन अधिक महत्वपूर्ण है तो साथ सही ऑप्शन है यानी दूसरा नंबर का क्वेश्चन नंबर टू हजरत अली राज के खजाने की जांच करने गए ऑप्शन अ मनुष्य सब कुछ सहन कर लेता है परंतु पेट की भूख सहन नहीं कर सकता ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फोर छोटा बच्चा सामने से आ रह आ रही छोटा बच्चा सामने से आ रही मोटर से बिल्कुल बेखबर था उसके बाद क्वेश्चन वन ब पाठ्य पुस्तक के आधार पर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए क्वेश्चन नंबर वन समारोह के मुख्य अतिथि को मुख्य न्यायाधीश महादेव गोविंद रान रनाडे क्वेश्चन नंबर टू डॉक्टर कलाम भारत के पूर्व राष्ट्रपति थे क्वेश्चन नंबर थ्री पक्षी चढ़चाते हुए अपने खाली जगह की ओर जा रहे थे तो खेत की ओर जा रहे थे क्वेश्चन नंबर फोर लोग बड़े ही चाव से उसका गीत सुनते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव कर मुंबई महानगर पालिका के पूर्व आयुक्त थे त्याराद क्वेश्चन नंबर क निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्नों के उत्तर के लिए दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनिए क्वेश्चन नंबर वन सचिन तेंदुलकर के पिता का नाम था रमेश तेंदुलकर क्वेश्चन नंबर टू तो, प्राकृतिक शब्दों का अर्थ स्वभाव क्वेश्चन नंबर थ्री मनुष्य के मुठ्ठियों में क्या बंद है तो मनुष्य के मुठ्ठियों में तूफान बंद है क्वेश्चन नंबर फोर तानाजी ने अपने आप को शिवाजी का क्या क्या बताया तो दास बताया क्वेश्चन नंबर फाइव नरेंद्र ने शिवलिंग के शिवलिंग कितने रुपये में खरीदा था तो जवाब छो विद्यार्थी मित्रों तो दो रुपये में खरीदा था उसके बाद निम्नलिखित उप कौन किसे कहता है बताइए महाराज एक बालक आपसे मिलना चाहता है धरवान शिव जी से कहता है क्वेश्चन नंबर टू मरने से पहले मैं अपने पूज्य माता का एक बार दर्शन करना चाहता हूँ तो मालव जी शिव जी से कहते हैं क्या उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए कि नीचा क्वेश्चन नंबर वन सचिन तेंदुलकर किस टीम का कप्तान था तो अंडर फोर्टीन टीम के कप्तान थे क्या देखकर तीनों स्त्रियों को आश्चर्य हुआ चौथी स्त्री के बेटे का अपनी माँ के प्रति प्रेम देखकर आश्चर्य हुआ मालव जी कौन थे तो शिवजी के सेना के एक सिपाही के पुत्र थे पुत्रों के अंत में किन में किरण ने हर्ष का परिजनों को क्या कहा तो प्रणाम कहा उसके बाद विद्यार्थी मित्रों क्वेश्चन बा क्वेश्चन बा के क्वेश्चन आप पांच क्वेश्चन दिए गए हैं उसमें से कु चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए कि चार आप प्रश्नों में कोईपन पाँच प्रश्नों आप चार लिखवाना छे त्यार विद्यार्थी मित्रों प्रश्नोत्तर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। चार प्रश्न आप कवि ने मनुष्य को किसके सामने वीर बताया है तो कवि ने मनुष्य को के सामने वीर बताया है। क्वेश्चन नंबर बे महाकाल कहाँ छिपा है तो मनुष्य के छाती में महाकाल छिपा है कवि ने किस धरती का शान कहा है तो कवि ने बेटी की धरती का शान कहा है क्वेश्चन नंबर फोर बेटी तार बनाकर क्या करेगी तो दूसरों का सहारा देगी त्यार विद्य मित्रों क्वेश्चन नंबर तरह बसों जवाब लख्य पंक्ति पूर्ण करने बराबर विद्यार्थी मित्र त्यार विद्य मित्रों प्रश्न चार अम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिख के वाक्य प्रयोग कीजिए मन होना इच्छा होना कदम रखना किस जगह पहुंचना इधर इधर की बातें करना व्यर्थ की बातें करना निम्नलिखित शब्दों के उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण रख वाक्य बताइए उपयोगी पेड़ में मानव जीवन है मानव जीवन में पेड़ उपयोगी है मैं सफाई खुदाई है तो सफाई में खुदाई है प्रश्न चार का निम्नलिखित कहावतों का अर्थ स्पष्ट कीजिए एक मायने में दो तलवार एक मियान में दो तलवार नहीं समा सकती एक वस्तु के दो समान अधिकार

प्रयोग शब्दों के गुजराती शब्द लिखिए नीलाम तो हराजी कमी बेस तो ऊंचा, ओछा वारे जोखमी तो खतरनाक निम्नलिखित विज्ञा विज्ञापन में प्रकाशित खास विधानों में से संदर्भ को सूची के वाक्य लिखिए पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें इतने आने आप समझा त्यारबाद प्रश्न पांच आए विद्यार्थी मित्रों तो। तो प्रश्न पात्र पर आता आप प्रश्न एने विषय आप लखवा त्यारबाद पत्र लिखवाना विद्यार्थी मित्रों तो तमने अँ आग दरेक सब्जेक्ट सॉल्यूशन अह अंत आप एक राज एक राजा लड़ाई में हारना सत्तू का भय होना गुफा में छुपना छत पर चढ़ने के लिए मकड़ी का प्रयत्न अनेक बार चढ़ना गिरना अंत में सफलता राजा में हिम्मत आना साहस जुटाना फिर चढ़ाई करना जीतना और सीख मिलना प्रयत्न से सफलता एक राजा था वह वह था तो बहुत पराक्रमी पर उसके पास सैन्य बल अधिक ना था पड़ोसी राज्य के राजा ने उसकी इस कमजोरी से लाभ उठाने के निश्चय किया उसने उस पर हमला कर दिया घमासान लड़ाई के बाद पहला राजा हार गया उसे अपने राजा पाठ से हाथ धोना पड़ा पर आ, पाराजीत राजा सत्तू के भय से जंगल में भाग गया वही एक पहाड़ की गुफा में उसने शरण ली एक दिन वह उस गुफा में चिंतित होकर बैठा इसी समय उसकी दुष्ट गुफा की दीवार पर चढ़ती हुई एक मकड़ी पर पड़ी वह मकड़ी गुफा की छत पर पहुंचना चाहती थी लेकिन कुछ ऊपर चढ़कर फिर नीचे गिरना गिर पड़ती थी मकड़ी ने कई बार प्रयत्न किया पर उस पर उसे सफलता ना मिली प्रत्येक बार वह नीचे गिर पड़ती थी इतने इतने पर भी मकड़ी ने हिम्मत नहीं हारी अंत में उसने पूरा हिम्मत लगाकर ऊपर चढ़ना शुरू किया और वह छत पर चढ़ गई मकड़ी की इस हिम्मत और सफलता के रा राजा को चकित कर दिया उसने नई दृष्टि मिली गई उसके रागो में भी साहस का संचार हुआ उसकी निराशा और चिंता चिंता छूमंतर हो गई वह फिर से अपने राज्य में लौटा और गुप्त रूप से सैन्य जमा करने लगा फिर उसने पूरी शक्ति से शत्रु पर शत्रु राजा पर चढ़ाई कर दी उसने आत्मविश्वास से युद्ध किया और वह जीत गया शत्रु राजा मर गया और उसकी बची हुई सेना दुम दबाकर भाग गई इस प्रकार राजा को अपना राज्य तो मिला ही शत्रु का राज्य भी मिल गया सीख सचमुच छोटे छोटे जीवों से भी हमें बहुत कुछ सीख सिख सकते हैं निसफलता मिलने पर भी प्रयत्न जारी रखने से अंत में सफलता जरूर मिलती है